हेलो व्यूवर्स, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। और आज हम आपसे बात करने वाले हैं खांसी और जुकाम को रोकने के 15 प्रभावशाली घरेलू उपाय के बारे में। प्राचीन काल में घरेलू नुस्खों का काफ़ी उपयोग होता था। आज भी कई लोग खांसी और जुकाम होने पर डॉक्टर के पास न जाकर उसका इलाज घरेलू नुस्खे से ही करते हैं। इसका कारण ये है कि इन घरेलू नुस्खों का कोई नुकसान या साइड इफ़ेक्ट नहीं होता और ये नुस्खे काफ़ी प्रभावशाली और कम खर्चीले भी होते हैं। वे लोग जो केमिकल वाली दवाओं से बचना चाहते हैं उनके लिए घरेलू नुस्खे काफ़ी लाभदायक साबित हो सकते हैं। आज हम आपको ऐसे ही कुछ घरेलू नुस्खे के बारे में बताएंगे जो कि खांसी सर्दी जुकाम में राहत पहुंचाने में काफ़ी लाभदायक सिद्ध हो सकते हैं। हल्दी वाला दूध। खांसी की शुरुआत चाहे जिस भी कारण से हुई हो, इसका इलाज हल्दी वाले दूध से किया जा सकता है। हर घर में इसका इस्तेमाल भी होता है, भोजन में इसका इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन हल्दी औषधीय गुण से भी परिपूर्ण है। हल्दी को एक गिलास गर्म दूध में आधा चम्मच हल्दी मिलाकर पीने से खांसी और जुकाम में बहुत आराम आता है। रात को सोने से पहले इसे पीने से तेजी से आराम पहुंचता है। हल्दी में एंटीबैक्टीरियल और एंटीवायरल प्रॉपर्टीज मौजूद रहती है जो कि इन्फेक्शन में लड़ती है। इसकी एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टी खांसी के लक्षणों में आराम पहुंचाती है। लहसुन या अदरक को दूध के साथ उबालें, फिर इसमें थोड़ा हल्दी डालकर पी लें। इसमें आपको गले को आराम पहुंचेगा। खांसी और जुकाम को सही करने का एक प्राचीन तरीका यह भी है, पानी को थोड़ा गर्म करके उसमें थोड़ा नमक और हल्दी डालें और उससे गरारे करें। अदरक की चाय, यह खांसी और इसके लक्षणों जैसे सर्दी जुकाम, सिर दर्द, मोशन सिकनेस, गले की खराश सही करने का एक प्रभावशाली तरीका है। अदरक वायरस को खत्म करता है, सूजन को घटाता है, इन्फेक्शन और वायरस से लड़ता है, प्रतिरक्षा प्रणाली को मजबूत बनाता है क्योंकि इसमें विटामिन सी, मैग्नीशियम, एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टीज मौजूद रहती है। कैसे बनाएं अदरक की चाय? अदरक को एक गिलास पानी में 20 मिनट तक उबालें, फिर उसमें आधा नींबू निचोड़ें और 2 चम्मच शहद डालें। इससे आपकी अदरक की चाय तैयार हो जाएगी और उसे सुबह के समय पिएं। अदरक को टुकड़ों में काटकर उसमें नमक लगाएं और फिर इसे चबाने से सर्दी, जुकाम, खांसी और गले की खराश में आराम पहुंचता है। चाय बनाते वक्त उसमें तुलसी, अदरक और काली मिर्च डालो। ये चाय खांसी और जुकाम में आराम देती है। अदरक से थोड़ा जूस निकालकर उसमें तुलसी की थोड़ी पत्तियां पीस दो और उसमें थोड़ा शहद मिलाकर सेवन करने से भी खांसी को आराम पहुंचता है। अलसी के बीजों को उबालकर उसे छान लो, उसमें थोड़ा नींबू निचोड़कर और उसमें शहद डालकर सेवन करने से खांसी और जुकाम में मदद मिलती है। अनार के जूस में थोड़ा अदरक और पीपली का पाउडर डालने से खांसी को आराम मिलता है। आधा ग्लास पानी में 1 या आधा चम्मच हल्दी, काली मिर्च और दालचीनी पाउडर मिलाएं। इसमें 2 चम्मच शहद मिलाएं। इसे 5 मिनट तक उबालें और पी लें। यह खांसी और जुकाम में आराम देगा। आधे चम्मच शहद में थोड़ा सा नींबू का रस और दालचीनी पाउडर मिलाकर खांसी और जुकाम ठीक करने के लिए इसे दिन में 2 बार लें। अगर खांसी के साथ बलगम भी है तो आधा चम्मच काली मिर्च को देसी घी के साथ मिलाकर खाएं। तुलसी भी खांसी जुकाम को रोकने के लिए प्रभावशाली औषधि है। इसमें एंटीबैक्टीरियल और एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टीज मौजूद होती हैं जो कि खांसी और जुकाम का इलाज करती हैं। तुलसी की पत्तियों को उबालकर उसका पानी पिएं या तुलसी की पत्तियों को चबाने से खांसी और जुकाम में काफ़ी लाभ पहुंचता है। खांसी जुकाम के लक्षण देखते ही हमें इसका इलाज घरेलू और असरदार नुस्खों से कर लेना चाहिए।
ताकि समय रहते ही बीमारी का इलाज कर लिया जाए और खांसी और जुकाम बढ़े नहीं। इसके इलाज में लापरवाही नहीं बरतनी चाहिए। ये सभी घरेलू नुस्खे प्रभावी हैं। इनमें से किसी एक नुस्खे को तब तक आजमा कर देखें जब तक कि आपको आराम ना हो जाए। प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक और शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। और एक इन्फॉर्मेटिव वीडियो को लेकर मैं फिर से वापस आऊँगी। तब तक के लिए स्टे हेल्दी, always be happy and take good care of yourself. Thank you for watching my video.